नमस्कार साथियों, आज हम बच्चों की कफ सिरप बिलाफ एम के बारे में बात करेंगे, जो कि एक सिप्ला द्वारा ब्रांडेड कंपनी द्वारा बनाई गई है। इसके अंदर मुख्य रूप से दो सॉल्ट पाए जाते हैं, ब्लास्टिन और मोन्टेलुकास। ब्लास्टिक एक एंटीहिस्टामिन ड्रग है जो क्या करती है, स्नीजिंग हो, रनिंग नोज हो और खांसी हो, इसमें राहत पहुंचाती है। साथ में मोन्टेलुकास ये क्या करते हैं, एयरवेज को ओपन रखती है और खांसी से ये भी रिलीफ पहुंचाती है। ये बच्चों की एज के हिसाब से इसके डोज को दिया जाता है। ये मैंगो फ्लेवर में अवेलेबल होती है। जो इसकी टोटल क्वांटिटी होती है वो 60 ml है और जिसका MRP है 179 है।